तो बैकअप में सिंस क्लास 7th आई वाज डूइंग कोडिंग प्रोग्रामिंग एंड टेक्निकल स्टफ्स लाइक आई वाज इनटू सम इंजीनियरिंग स्टफ. व्हाट डू यू यूज टू मैनेज ऑल दिस थिंग्स? द जो चीज अलग से परेशान करती है खासकर इंडिया लेवल पे, दैट इज सो देखो एक चीज होती है, नाउ यू हैव अचीव समथिंग, मतलब बिकॉज़ पीपल टॉक अबाउट इट, सच एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी थिंग. वेयर डू यू फील कि यहां पे तुझे समथिंग व्हिच एक्चुअली नीड टू वर्क अप ऑन? से दस कि वो जो बच्चा जाता है वो बच्चा ही खेल सकता है. तो सबकी नज़रें घर वालों की, रिश्तेदारों की भी, क्या करेगा क्या करेगा. एंड व्हेन यू डू नॉट हैव एनीथिंग टू शो, सो एनी सजेशन व्हिच यू वांट टू गिव टू द पीपल एक्चुअली हु मेड सो मेनी अटेम्प्ट्स कुड नॉट मेक इट अप थ्रू इट, और मे बी सम टाइम यू गेट ओवरवेल्म्ड विद द प्रिपरेशन कि यार चले जा रहे हैं चले जा रहे हैं, मुझे नहीं पता कि क्या होगा क्या नहीं होगा. एनी काइंड ऑफ सजेशन टू दोज गाइज? नमस्कार, जय हिंद. टुडे वी हैव प्रदीप विद अस हु जस्ट गॉट ऑल इंडिया रैंक 1 इन TES and all India rank 47 in ND 153. So Pradeep, welcome, and thank you so much, sir, for having me. Yes, and this is not the story of success or something we are sharing, but the story of more of a hard work, persistence, passion, ki kisi cheez ko karne ke liye kya chahiye aur kaise mehnat karna padta. Because when you know you have, and you must have seen this phase also, ki in the last 10 days or 15 days, the moment you got all India rank 1, it is not only message which must have peeped in, but you must have those, recognition from the people you maybe not heard it earlier. जैसे सारे रिश्तेदारों के WhatsApp ग्रुप पे हर जगह का हीरो, मतलब almost people make it to you, right? Yeah, sir, almost. Yeah, and this is something which is, very very important to understand. I really really appreciate about you is that humbleness. I mean, though he's become a maybe. Talk of the family and talk of the country right now because of his All India rank. Like in this level pe he works and he keep himself, that I must praise. Okay, chalo, let's talk about this. Pradeep, it is, abhi to jaise one aa gaya, so everyone keep talking about it. But, when it was not there and you must have faced so many challenges, because aisa nahi hai ki aaj humne top kare, to matlab main bachpan se aisa tha ya I always had those success and all. So I just want to hear from you, and I want you to tell people ki what kind of challenge actually you faced earlier, and you being a student of JE, and bahut sare bachche hain jo correlate kar sakte hain, jo NDE ki taiyari kar rahe hain, they also prepare for JE, usme bhi hai ye bhi hai. So what kind of challenges you faced in your life and how did you overcome all these things? Okay sir, so like most of the people, I am also one of the most confused entity you have ever seen, and you have seen me so much for 21 days and seen me so closer and analyzed me. So ek to cheez tha ki when I got confidence out in India 152, my first fresher attempt, from Gandhinagar 3 AFSP, us point of time pe mere ko ek cheez pata lag gaya tha ki haan, main abhi ke hisab se I am not that material jo mere ko SSB induct kar le, because what SSB is thinking of getting from me wo main abhi nahi hu. एंड उस चीज़ की तो गलती भाई सबकी रहती है कि कहीं ना कहीं आप में वो चीज़ है, आप नहीं कर पाते हो. एंड मेरे में तो पता नहीं थी भी नहीं, कैसे आई है कैसे नहीं आई है वो. इट्स अ वेरी ग्रेट थिंग कि जो SSS ने यहाँ पे दिया, एक प्लस पॉइंट था मेरे लिए कि गलतियाँ गिनाई मेरे को जो मैंने करके आया था. एंड वही मैक्सिमम लोगों को बस एक वेरी मोमेंट्स इन योर लाइफ लाइक व्हेन यू एक्चुअली फेस डाउटेड योर सेल्फ, बिकॉज एंड दैट इज एक्चुअली वेरी ग्रेट व्हेन यू कुड नॉट मेक इट. एंड द वन थिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट कि यू हैव टू डू द सेल्फ एनालिसिस कि भाई ये अभी नहीं है, इसको करने के लिए क्या करेगा. बट कई बार होता है ना कि व्हेन यू कुड नॉट मेक इट अप एंड पीपल आल्सो कीप सेइंग कि यार यू डोंट हैव समथिंग और मे बी चेंज योर ड्रीम्स और समथिंग. तो कभी तेरे लाइफ में ऐसा आया कोई मोमेंट, और मे बी व्हाइल प्रिपेयरिंग फॉर JEE, दो आपका JEE भी अच्छा ही आया था, यू गॉट वेरी वेरी गुड कॉलेज, बट डिड यू एवर फील लाइक दैट कि सेल्फ डाउट टाइप से पता नहीं होगा नहीं होगा या करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? ओके सो सर, एक तो चीज़ है एंड पता नहीं कैसे इसको बता सकता हूँ, लेकिन मैक्सिमम लोग डिलेट करेंगे आफ्टर यू गेट कॉन्फ्रेंस आउट. वो एक अंदर बहुत धक्का लगता है, यू गेट कि हाँ एकदम से आप स्नैप आउट हो जाते हैं कि वैन यू गेट स्क्रीन इन इवन इन योर फर्स्ट अटैम्प्ट. आपको स्क्रीनिंग के बारे में उतना आइडिया नहीं होता, बट यू गेट स्क्रीन इन. एंड फिर एक बार को रिकमेंडेशन की दिमाग में चलने लगती है कि हाँ भाई मैं रिकमेंड होने वाला हूँ, बट एट लास्ट यू गेट अ कॉन्फिडेंस आउट. तो वहाँ पे उस पॉइंट ऑफ टाइम पे आप बहुत चीज़ें ऐसे सोचने लगते हैं कि सेल्फ डाउट बहुत ज़्यादा आता है कि यार मे बी आई एम नॉट द थिंग दैट SSB इज डिमांडिंग, या फिर हो सकता है कि भाई मेरे में है ही नहीं कुछ. इवन द पर्सन हु आर प्रिपेयरिंग फॉर JEE, NEET वगैरह वगैरह, एंड NEET
नीट इज तो समथिंग कि जिसमें परसिस्टेंसी इतनी चाहिए कि लोग पाँच पाँच छः छः अटैम्प्ट से लगे रहते हैं. जे में तो लिमिटेड अटैम्प्ट, लाइक टू इज द ओनली अटैम्प्ट यू कैन गिव फॉर जे एडवांस, बट नीट में तो लोग लगे रहते हैं. तो वो परसिस्टेंसी अगर किसी में, एक सेल्फ डाउट के चक्कर में लोग अपनी पूरी अटैम्प्ट बर्बाद कर लेते हैं, तो वो पाँच साल लगातार लगे रहना या फिर एक परसिस्टेंसी जो होती है वो तो चाहिए रहती है. यस एंड तो कैन यू टेल मी लाइक यू नो एज अर्लियर टोल्ड दैट यू ऑलरेडी गॉट आईआईटी राइट एंड व्हाट वाज योर रूटीन, मतलब आपका डेली रूटीन क्या रहा होगा कि भाई कैसे मैनेज करना है. एक एनडीए का रिटर्न का तैयारी है, एसएसबी का भी था, प्लस ऑफकोर्स जेई का तैयारी है. आई मीन पहले तो मेंस है फिर एडवांस भी है. तो व्हाट वाज योर रूटीन नॉर्मली स्टार्टिंग फ्रॉम द फर्स्ट ऑफ ऑल सर आई वॉन्ट टू एड अ पॉइंट कि द पर्सन्स हु आर एमिंग फॉर डिफेंस एग्जामिनेशन एट क्लास 12th लेवल दे शुड जेन्यूनली फिल जेई फॉर्म, नॉट स्पेसिफिकली सिर्फ एनडीए का जो दो कोर्सेज आते हैं सिर्फ उसका फॉर्म ना भर के जेई का ही फॉर्म बिल्कुल भरना चाहिए. जस्ट बिकॉज यू गेट 4 एसएसबी अटेम्प्ट्स, दैट इज टीईएस एंड नेवी टेक. तो वो दो डायरेक्ट एंट्रीज या टेक्निकल एंट्रीज आर वेरी गुड, लाइक टीईएस की तो बहुत अच्छी बात है. एंड इवन नेवी टेक में भी, इवन आई गॉट AI1 इन टीईएस, पता नहीं कैसे बट स्टिल. तो यू डिजर्व तो टीईएस एंड नेवी टेक खुल जाती है. सो व्हेन यू प्रिपेयर फॉर जेई एंड एनडीए बोथ, तो बहुत सारी चीज़ें तो कॉमन है, लाइक मैथमेटिक्स इज कॉमन, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायो समाउ आपने 10th तक पढ़ रखी है तो हल्के फुल्के वो भी कॉमन ही है. द जो चीज़ अलग से परेशान करती है खासकर एनडीए लेवल पे, दैट इज़ हिस्ट्री, इंग्लिश, सिविक्स, जियोग्राफी एंड करेंट अफेयर्स, दोज जनरल स्टडी और जीएस सब्जेक्ट्स. तो मैक्सिमम लोगों को जो दिक्कत आती है, जो मेजरली मैंने भी सुना है या फिर मैंने खुद एक तरीके से फर्स्ट अटैम्प्ट में फेस किया था, कि मैथ्स की सेक्शन कट ऑफ बहुत लोगों के सर के दर्द होती है कि लाइक 25% लाना उसमें, क्योंकि जीएटी में स्कोरिंग पार्ट्स बहुत हैं. इंग्लिश में यू कैन स्कोर हल्का फुल्का 600 मार्क्स में से यू कैन ईजिली स्कोर 25% टू गेट थ्रू द जनरल लाइक द सेक्शन कट ऑफ. बट मैथ्स बहुत लोग की वीक होती है, इवन जो बैचलर मतलब आर्ट्स वाले आते हैं या फिर कॉमर्स वाले आते हैं फॉर एनडीए एग्जामिनेशंस, उनके पास वो होती नहीं, मतलब मैथ्स नहीं होता उनके पास, बट दे हैव टू फेस इट बिकॉज वो तो पेपर का पैटर्न है. सो मैथ्स के प्रिपरेशन इज ऑलमोस्ट इक्विवेलेंट टू हाउ यू प्रिपेयर फॉर जेई मेंस. दोनों के लिए तो मैथ्स जनरली नॉर्मली रहा होगा, मतलब प्रिपेयरिंग फॉर जेई. मेरी सर उतनी अच्छी वो नहीं है, व्हाट आई से सर, एक फ्लुएंसी नहीं है मैथ्स में. Well, लोग मेरे साथ यार, यू गॉट सच अ गुड मार्क्स इन आई थिंक एनडीए रिटर्न एंड एज वेल एज योर परसेंटाइल इन जेई वाज क्वाइट गुड सर. इट वाज क्वाइट गुड एंड आई एम थैंकफुल फॉर दैट. बट जैसे कुछ कुछ बंदे मेरे साथ ऐसे थे हु इज एट अ वेरी गुड रैंक इन एनडीए एज वेल, एंड कुछ कुछ मेरे आईआईटी एंड दोस्त भी हैं जो वो भी एनडीए में अभी बेचारे अनफिट हो गए हैं. एनीवेज तो दे आर हैविंग अ ग्रेट फ्लुएंसी एट मैथ्स. मेरी स्ट्रॉन्ग पॉइंट फिजिक्स थी. ओके. सो मेरी जो चीज़ें थी वो फिजिक्स के लिए थोड़ा ज़्यादा ईजिली फ्लो करती थी, कोई सबके लिए मैथ्स या फिर केमिस्ट्री भी फ्लो करता है, तो पर्सन टू पर्सन डिफर करता है ये चीज़. बट एज बैक टू द पॉइंट कि जो डिफेंस वाले एस्पिरेंट्स होते हैं उनके लिए मैथ्स करना बहुत ज़रूरी होता है, जस्ट बिकॉज की सेक्शन कट ऑफ एंड इवन इफ यू हैव मेरिट इन योर माइंड, लाइक SSB इज नॉट इन योर हैंड्स की हाउ मच मार्क्स विल यू स्कोर इन SSB और वट एवर द थिंग्स यू आर यू नो गोइंग थ्रू इट. But written is in your hands, so why would you know take risk about merit out and all? So maths में अच्छा preparation कर सकते हैं उस चीज़ को लेके. So what was your routine actually? How do you, what time do you get up and then follow all these things? So sir, in I used to be in Kota. Okay. तो for my GE preparations, तो उसी समय sir अब वहाँ का routine नहीं होता. Like I used to study at night, like whole night I used to wake up. सुबह 6 बजे नाश्ता करके तब सोता था. क्लासेस कब होती थी? वही सर 6 बजे सोता था, उसके बाद फिर 12:30 में नींद खुली, लंच किया, 2:30 से क्लासेस होती थी अकॉर्डिंग टू, जैसे 12th में प्रेशर थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया तो एक्स्ट्रा क्लासेस वगैरह लगाने लगे तो दे यूज टू कॉल अर्ली, बट यूजुअली 3 से होती थी तो वी यूज टू गो बाई 2:30. सो 2:30 तक आई यूज टू रीच देयर, देन क्लासेस चली 3 to 8, 9, 9:30, वहाँ से आया, डिनर किया, मम्मी पापा से बात बात की, देन थोड़ा सा हॉस्टल में क्या कहें ऐसी चीज़ें, एंड उसके बाद फिर वापस बैठना 11:30 से. तो ये रूटीन रहता था, मतलब जेई का तो बिल्कुल ही एक अलग तरह का रूटीन है. फाइनली व्हेन यू कम टू
SSB प्रिपरेशन के लिए तो यहाँ तो वो अर्ली मॉर्निंग आती दिस टाइम पे हम सोते तो उससे पहले जगना पड़ता था सर एंड देन यू नो रूटीन यूज्ड टू हाउ डिड यू अडैप्ट टू दिस रूटीन विच यू फेस्ड हेयर इन दिस कैंपस सर इट वॉज एक्चुअली अ ग्रेट चैलेंज बिकॉज एज आई सेड वो दो साल से जो मैंने मेरी जो रूटीन थी वो कंटिन्यूसली ऐसे रिलीजियसली मैंने फॉलो की थी सो जब आपने वो जैसे मैंशन किया कि हाँ जब मैं सोने जाता था तब यहाँ पर जगने उससे पहले जगना होता था सो इसमें व्हाट यू से द पीपल अराउंड यू हेल्प्स अ लॉट कि हाँ भाई जग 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 चल चलना है चलना है तो बहुत सारे दोस्त ऐसे थे या फिर यहाँ के जितने ही दोस्त थे मेरे दे वर एट यू नो एट अ सो सपोर्टिव रोल कि हाँ भाई चलना है हाउ डिड यू गेट मोटिवेटेड लाइक जेई की तैयारी कर रहा है आई थिंक ओनली चाइल्ड ऑफ योर पेरेंट एंड सडनली यू फिल्ड द NDA फॉर्म एंड नाउ वॉन्टेड टू गो फॉर NDA हाउ डिड यू कन्विंस योर पेरेंट्स और मे बी और द रिएक्शन ऑफ योर पेरेंट्स की ठीक है जा सकता है या समथिंग विच यू हैव टू कन्विंस देम कि नहीं जाना है और तेरे दिमाग में कहाँ से आए सो एक्चुअली सर माई फादर वॉज इन इंडियन एयरफोर्स ही इज़ एन XIF पर्सनल एंड जो चीज़ है कि जब से होश संभाला मैंने मतलब वेन आई गॉट माई कॉन्शियसनेस कि हाँ वॉट अ कैरियर इज वॉट आई हैव टू डू इन बचपन में लोग पूछते हैं कि क्या बनना है बड़े होके तो आई यूज टू वॉच माई फादर यू नो इन ही वॉज इन MiG-27 टेक फ्लाइट So the pirates used to, you know, carry the helmets here yeah. with oxygen mask and all. एकदम वो लुक्रेटिव बहुत लगता है. And aviators लगा के तो वो सर थोड़ा सा लगता था कि I used to admire their personality and all. तो majorly मेरे को सर avionics and aviation से बचपन से बहुत एक वो नहीं होता सर आपको जिस चीज़ से लगाव हो जाता है वो लगाव हो गया था तो मेरा first preference हमेशा से ये था कि I have to go off for NDA but बाई द टाइम जब 8th-9th आया तो आई रियलाइज कि हाँ भाई NDA में एक SSB नाम की चीज़ होती है वेर यू हैव टू यू नो परफॉर्म योर हर्ट आउट फॉर 5 days कंटिन्यूसली एंड इट इज़ नॉट योर इन योर हैंड टेक्निकली लाइक बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि आपके कंट्रोल में नहीं होती हैं कभी कभी तो यू कांट बी सो श्योर अबाउट इट तो आई नीड टू क्रिएट अ बैकअप फॉर इट तो बैकअप में सिंस क्लास 7th आई वाज डूइंग कोडिंग प्रोग्रामिंग एंड टेक्निकल स्टफ्स लाइक आई वाज इनटू सम इंजीनियरिंग स्टफ व्हिच रिमाइंड मी यू आल्सो रिटन समथिंग फॉर इसरो राइट यस सर आई गॉट अ रिकमेंडेशन लेटर फ्रॉम इसरो इन ATL स्पेस चैनल सर वी विल कम टू दिस आई मीन वंस यू कैन उसके बारे में बताने की क्या किया तुमने यस सर तो बैकअप प्लान बनाना था मेरे को सो आई रियलाइज्ड कि आई शुड गो फॉर विद इंजीनियरिंग फॉर माय बैकअप एंड If I get graduated with aeronautical engineering or electronics and communication engineering, so I can reappear in CDS and NAVCAT examinations or technical entries. So I was going in that way, but fortunately got and actually, जब NDA 152 में सर, I got conference out. Next day, मतलब आज 26 तारीख को मैं conference out हुआ January में, and 27 को मेरी JEE की attempt थी सुबह में. तो रात में फ्लाइट पकड़ के जाना है ऑल तो वो चीज़ें थी कहीं ना कहीं एक सेल्फ डाउट जो आपने पॉइंट आउट किया कि सेल्फ डाउट क्रिएट कर दी कि मे बी यार मैं नहीं शायद नहीं बना हूँ इसके लिए तो वो एक बैकअप प्लान वहाँ पे एक दिमाग में ये हो गया था कि हाँ शायद सही किया एक बैकअप प्लान क्रिएट करके बट गॉड ग्रेस बेसिकली NDA हमेशा से पहली प्रायोरिटी था एंड देन JEE वाज टेक्निकली माय बैकअप सर हमेशा से बट आई थिंक यू डिड वंडर्स इन JEE आल्सो यू गॉट IIT चेन्नई राइट यस सर IIT मद्रास / खड़गपुर लाइक आई गॉट स्ट्रीम्स बट लेफ्ट for that yeah and that is great so abhi wo batana apna tumne jo letter jo likha tha where you got the letter of recommendation yeah, from ISRO what was that sir shuru se batata hu sir since class 7th I am into some technical stuffs like programming to chalu maine aise scratch bahut logo ne school mein scratch kiya hoga ki scratch is a block based software where you can you know animate कैट एक बिल्ली होती है हु इज द कैरेक्टर ऑफ स्क्रैच एंड यू कैन एनिमेट थ्रू यार अभी ऐसे बात करके मुझे ऐसे लग रहा है आई एम टू ओल्ड नाउ समटाइम आई नॉट एबल टू कोरिलेट लाइक आई नो अबाउट दिस लेकिन द नंबर ऑफ थिंग्स आई थिंक वी नीड टू रिवाइज आवर सेल्फ नीड टू लर्न सो कोड ब्लॉकिंग होती थी सर तो वहाँ से एक इंटरेस्ट जागा सो फॉर द फर्स्ट टाइम साइंस एग्जीबिशन वॉज गोइंग टू हेल्ड एट माई स्कूल एट द स्कूल So I made a game, ghost hunting game kind of thing in Scratch. So I got heavily appreciated कि हाँ भाई 6th-7th class का बच्चा इतना अच्छा कर रहा है and you know वो था सा ऐसे लगा कि हाँ this is good. Then I explored more कि हाँ there is much more deeper things like HTML, CSS. I start with HTML, then CSS, then Java,
देन केम केम टू नो अबाउट पाइथन एंड ऑल, तो अच्छी खासी उसमें फिर थोड़ी सी नहीं आगे बढ़ा मैं. देन वी यूज टू कम्पीट इन साइंस एग्जीबिशंस एट लाइक डिस्ट्रिक्ट लेवल, देन वी गॉट सेलेक्टेड एट स्टेट लेवल, देन एट नेशनल लेवल. सो वी ऑल्सो आई हैव अवॉर्डेड 3 times विथ नेशनल अवार्ड, सो एट 3 different levels, 3 different times. सो इट वॉज ऑल्सो ग्रेट ऑनर that I got awarded for that. And the good part is har cheez ko itna humbly leke jayega, national award hai iske upar recommendation. I think all these things help me SSB, by the way. So usi mein sir ek ATL space challenge tha, where the ATL is being matlab ATL is Atal Tinkering Labs introduced by the Niti Aayog. So you're telling about the national, you got 3 times, so national. Yes, sir. So about the most prestigious one, sir, I will say ki, about that ISRO one. It was like ki, ATL is Atal Tinkering Lab, which is being set up by Niti Aayog. So, hum log ke school mein it was there. So, Niti Aayog used to collaborate with some of the institutions like ISRO to compete, to make a competition for young scientists. So, it was ATL Space Challenge. So, technically, the problem statement was ki jo ek mishappening hui thi Chandrayaan 2 ke saath, the communication breakage, the rover got अपसाइड डाउन वाइल लैंडिंग, तो उसके सब्स्टिट्यूशन या सॉल्यूशंस में क्या क्या मतलब किया जा सकता. तो आई सजेस्टेड सम ऑनबोर्ड कंप्यूटर विथ AI एंड ML फीचर्स लाइक यूट्यूब पे वीडियो भी अवेलेबल है सर, वी हैव टू यू नो डू वीडियो सबमिशंस, सो वी यूज टू रिकॉर्ड वीडियोज एंड एक्सप्लेन एवरीथिंग पार्ट बाई पार्ट, सो इट इज़ अवेलेबल ऑन दैट एज वेल. सो इट यूज टू द बेसिक थिंग वॉज कि इन केस ऑफ अ कम्युनिकेशन ब्रेकेज the device will get activated and will look and scan for the perfect landing sites and will calculate its trajectory by its own and will land upon it like automatically and try to reconnect while doing so. So ye mera ek idea tha sir. And great, yeah, great. I mean lots of insight is required for this. Yeah, exactly sir. Complete level, but that is say wonderful. सो दिस इज़ लाइक यू आर टोटली मतलब जस्ट तू तेरी बातें सुनते हो सर एकदम वो गीक जो बच्चे होते हैं ना पढ़ने में और सब करके एंड सडनली यू नो बिकॉज आई हैव सीन यू ड्यूरिंग योर प्रिपरेशन एंड यू आर मतलब मैं गीक तो नहीं बोलूँगा बट यू आर वेरी वेरी एक्टिव इन ऑल दिस थिंग्स एंड आई नो काइंड ऑफ अ कंसर्न यू तो पैशन से तो कर रहा था. एंड आई वन थिंग विच आई मस्ट से कि किसी भी चीज़ को पाने के लिए कहना है कि जिसमें भी घुस रहा पूरे दिल से और शिद्दत से घुसना है. एंड आई कीप सेइंग कि भैया इट डजेंट मैटर कि आपने क्या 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 नहीं किया, लेकिन यू नो कीपिंग दोज थिंग्स की भैया मैंने जो भी किया किया है लेकिन अभी इसके लिए मुझे चाहिए उसके लिए पूरा वो करना है. बट अभी सुन के लग रहा है कि यार मतलब ज़्यादा ही दिमाग है ये सब चीज़ करके. ठीक है, सो देखो एक चीज़ चीज़ होती है, नाउ यू हैव अचीव समथिंग, मतलब बिकॉज पीपल टॉक अबाउट इट सच एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थिंग, वेयर डू यू फील कि यहाँ पे तुझे समथिंग विच एक्चुअली नीड टू वर्क अपॉन. सर फर्स्ट ऑफ ऑल फिजिकल कंडीशनिंग, इसके लिए तो आई गेस व्हेवर यू आर गोइंग फॉर एनडी और 10+2 एंट्रीज यू हैव टू फेस द ट्रेनिंग फॉर ऑलमोस्ट 4 years बिफोर कमिशनिंग, सो इट इज़ अ लॉन्ग पीरियड. यस, सो उस चीज़ को बॉडी को रेडी रखना विथ योर मेंटल फिटनेस एंड फिजिकल फिटनेस. यस यस, आई थिंक अगर तू फिजिकल फिटनेस तो यू लुक वेरी फिटर देन मी यार अभी तो, बट एटलीस्ट दिखने में तो फिटी लग रहा है सर. लेकिन दैट्स अ गुड पार्ट, लाइक यू रिकॉग्नाइज दिस कि भाई ये काम करना है, मेहनत करना है. आई एम श्योर दैट बिफोर यू गो टू अकेडमी एटलीस्ट यू रीच दैट लेवल कि आप वो कंडीशनिंग फेज में जब आप जाओ NDK या यू नो TS व्हिचएवर अकेडमी ज्वाइन, तो आप थोड़ा सा इतना फिट लगे आपको कि स्टार्टिंग में कोई प्रॉब्लम ना हो. देर आफ्टर आई थिंक अकेडमीज आर डिजाइन सच है कि वो आपको पहले बेसिक कंडीशनिंग करा के देन दे टेक द हायर लेवल ऑफ ट्रेनिंग. So that is, I think, a very good thing. There's one more thing which, you know, comes to, you know, my mind. मतलब हर लाइफ में यार बहुत लोगों का रोल रहता है ना. आई कीप सेइंग कि हम तो फालतू में वो क्रेडिट को खा जाते हैं जबरदस्ती कि बच्चा 21 दिन आया ना, वी कीप टेकिंग क्रेडिट एंड बच्चा भी देता है वो क्रेडिट. बट देन नंबर ऑफ पीपल एक्चुअली विच आर यू नो वेरी स्ट्रेंथ एंड द पिलर इन योर लाइफ, बी योर पेरेंट्स, फ्रेंड्स एंड ऑल समथिंग. एंड आई हैव नो डाउट बिकॉज यू सिंगल चाइल्ड, पेरेंट्स का पूरा फोकस बच्चे पे रहता है. दे मस्ट हैव डन एंड यू आई थिंक यू ब्रॉट इट मेनी टाइम्स की हाउ योर पेरेंट्स हेल्प यू टू नो ग्रो टू दिस लेवल. बट एनी वन यू थिंक दैट हु एक्चुअली हेल्प यू टू रीच और यू आर वेरी थैंकफुल दैट दे वर द पार्ट ऑफ योर जर्नी इन टू दिस. सो सर एज यू मैंशन पेरेंट्स आर ऑब्वियसली द डिफॉल्ट चॉइस, बट आफ्टरवर्ड्स सर टॉकिंग अबाउट माई SSB सर, नॉट फिगरिंग आउट जस्ट बिकॉज आई एम सिटिंग इन फ्रंट ऑफ हिम, बट स्टिल सर यू वेर अ ग्रेट लीप. Like LWS
was my default choice just because I saw Commander Vikas Yadav on the poster pick. Yeah, I used to follow you since your PPTT. मेरा इंटरेक्शन जनरली एंड आई रिमेंबर दोज इंटरेक्शन जनरली आई केम वेरी हार्श टू द कैंडिडेट्स एंड समटाइम आई फील बैड के मैं बोलता भी इस बार तो कसम खाई किसी को गाली नहीं दूंगा किसी को मारूंगा नहीं एंड जनरली वो टूट जाता है विद इन अ टू डे और टू एंड ऑल्सो आई थिंक इन योर केस बट येस आई स्टिल रिमेंबर यू नो नंबर ऑफ टाइम एन यू शोइंग स्टोरी स्टैंडिंग आउटसाइड रिसेप्शन ओनली एंड यू यूज्ड टू कम विद सो मेनी क्वेरीज एंड ऑल सो बट दैट इज जस्ट यू नो वन पार्ट अबाउट इट वट अबाउट लाइक यू नो यू मस्ट हैव फ्रेंड्स लाइक क्योंकि जब मैं कोटा वाला रूटीन देखता हूँ समटाइम आई गेट स्केयर्ड सच काइंड ऑफ मतलब नॉट बिकॉज आई एम सेइंग कि अच्छा बेकार वो तो नहीं कर रहा लेकिन मुझे सच में ऐसी काइंड ऑफ अकेडमिक रूटीन से बड़ा डर भी लगता है कि यार बच्चे का शायद बचपन तो नहीं छिन रहा है दो इट इज रिक्वायर्ड आई एम नॉट सेइंग इट इज गुड और बैड अगेन आई एम नीदर इन फेवर और अगेंस्ट एनीथिंग दैट इज इंडिविजुअल चॉइस बट सच में डर लगता है कि यार बच्चे का क्या ही है वो पूरा का पूरा टाइम एंड कॉप अप विद दैट स्ट्रेस क्योंकि 11th में बच्चा वहाँ पहुँच पा रहा है और कई बार तो उससे भी जल्दी पूरा एक रूटीन फॉलो हो रहा है एंड मतलब व्हेन वी टॉक अबाउट रूटीन फॉर SSB एंड एंडेट्स मोर ऑफ यू नो लॉट्स ऑफ मेंटल हेल्थ इंप्रूवमेंट ऑटोमेटिकली हैपन्स व्हेन यू वर्क फॉर SSB में आपको जल्दी उठ रहे हो मतलब फिजिकल भी है ये भी है लेकिन वो मेंटल हेल्थ इंप्रूवमेंट होता है यू डिस्कस अबाउट साइकोलॉजी यू डिस्कस अबाउट इशूज यू डिस्कस अबाउट हाउ टू सॉल्व दैम एक पॉजिटिव माइंड सेट तो बन ही जाता है उस टाइम पर लेकिन जो JEE वाला एक एनवायरमेंट है तो उस टाइम पर क्या था एंड आई थिंक यू स्टेइंग अवे विद योर पेरेंट्स दैट टाइम पूरा टाइम ये सब था तो वट वॉज यू नो होता है ना कि कुछ दोस्त या कुछ दिमाग में रहता है कि आई फॉलो इट क्योंकि मैं तो डर सच में मुझे डर लगता है कि मैं बच्चे को कि यार कैसे आप ऐसे एक माहौल में डाल सकते हो जहाँ वो या तो वो बिल्कुल बहुत अच्छा करता है मतलब अकेडमिक्स में इतना खो जाता है बिल्कुल या फिर वो सच में बिल्कुल बेकार होता है कई बार लॉट्स ऑफ आई मीन वी कीप हेयरिंग ऑल दीज काइंड ऑफ स्टोरीज जब बच्चे टेक वेरी एक्सट्रीम स्टेप्स विच इज़ नॉट गुड एंड ऑफकोर्स पेरेंट्स ब्रेक डाउन बच्चा ब्रेक डाउन हो गया तो हाउ डिड यू यूज टू मैनेज ऑल दिस थिंग्स सर कोटा में It is a very a disheartening thing कि everyone just talks about ranks, IITs/AIIMS or medical college and etc. So जो माहौल है वहाँ का it's extremely pressurizing and the only thing that you can cope up with वो दोस्ती हैं वहाँ पे majorly when there are two types of friends एक तो You are either you have friends in hostel and you have friends in like coaching centers. तो दोनों का रोल अलग अलग जगह बहुत मैटर करता है जस्ट बिकॉज थोड़ा सा हॉस्टल फ्रेंड्स का थोड़ा ज़्यादा रोल हो जाता है जस्ट बिकॉज दे आर स्टेइंग विथ यू एंड दे आर प्लेइंग अ वाइटल रोल एज योर फैमिली मेम्बर्स सब्सटीट्यूट टू योर फैमिली मेम्बर्स तो हॉस्टल फ्रेंड्स का थोड़ा सा ज़्यादा रोल हो जाता है एंड इट्स लाइक कि वेन एवर यू आर सिटिंग इन फ्रंट ऑफ देम दे यू आर With them for almost 2 years, like the persons yes. who are with and क्योंकि सारे लोग उस pressure से जा रहे हैं ना exactly I mean NDA also when you go to academy any of the training academy why you make such a strong bond because all of this go through the very different kind of training program it is very you know mental pressure है physical वो है सब एक वो है तो same way I think वहाँ भी अच्छे दोस्त बनते होंगे and you must be having good friends from there but any mischievous activity which you have must have done there और बहुत ही सारी बच्चा हमेशा वहाँ पे भी जाके समथिंग विच नहीं सर बहुत बहुत सारी नहीं नहीं होती तो आई गेस कोटा इज अ वेरी डिप्रेसिंग प्लेस तो उसको अपलिफ्ट करने के लिए कुछ ना कुछ ऐसा मसाला डालते रहना पड़ता है तो मिस्चीवियस तो सर ऐसी रहती थी कि हाँ मतलब 2 या 3 दिन में एक बार ना कुछ ऐसा हो ही जाता था कि यू कैन आई कैन राइट इट इन डायरी कि हाँ भाई आज एनी इंसिडेंट यू वांट टू शेयर सर एनी इंसिडेंट लाइक मे बी एक कह सकते हैं कि टेस्ट से पहले का समय था सर सो आई वॉज अवेक फॉर स्ट्रेट 3 days तो 3 दिन तक सोया नहीं था तो आई यूज टू देर इज अ चीट कोड वॉट इज ए चीट कोड इन कोटा कि 2 रुपए की शैशे आती कॉफ़ी की हल्की सी गर्म पानी उसे मिलाओ घोड़ो एंड पी जाओ तो नींद नहीं आती नहीं हद से ज़्यादा कैफीन हो जाता है सो एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद ना लाइक संडे टेस्ट होता था तो सैटरडे फ्राइडे नाइट आई वाज लाइक कि ब्रेक डाउन कि हाँ भाई अब नहीं हो रहा मेरे से और नींद तो आ नहीं रही थी जस्ट बिकॉज कैफीन इनटेक बहुत ज़्यादा कर रखा था
तो हॉस्टल के जो साथ में दोस्त थे, वी 14 गाइज जम्प्ड ओवर द फेंस ऑफ हॉस्टल, वेंट टू अ पार्टिकुलर प्लेस इन इन कोटा, दैट इज तलवंडी, फेमस फॉर पोहा चाय एंड ऑल, जलेबी वगैरह. सो वी ऑल 14 गाइज एट नाइट 2:30 AM और 3 AM वहाँ पे गए एंड पीए वीए. उसके बाद फिर उनको लगा एक पुलिस वाले वहाँ पे, मतलब दे यूज टू यू नो मोबाइल यूनिट्स होते हैं फॉर सेफ्टी की, हाँ कोई मतलब उल्टे सीधे काम ना करे. तो दे थॉट कि भाई मतलब कुछ हो रहा है, लड़ाई वड़ाई हो रही, क्योंकि कोटा में बहुत कॉमन है एंड 14 बंदे एक साथ घूम रहे, तो उनको लगा कि लड़ाई वड़ाई होने जा रही. दो ढाई बजे रात में तो कहीं लड़ाई वड़ाई होने जा रही. फिर उन्होंने रोका, कहाँ जा रहे हो, ये वो करके बैठाया हमें. फिर बताया सर नहीं नहीं कोटा के हमें सर इसमें चाय वाय पीने निकले थे ये वो करके. तो देन उस पॉइंट ऑफ टाइम पे तो ऐसा लग गया था कि यार सीन हो चुका है, कहीं चीज़ें आगे ना बढ़ जाए, बट ऐसी थी. तो नॉर्मल थोड़ी बहुत शराब चलती है, अगर बंदे शराब नहीं करेगा तो वो बचपन ही क्या. और थोड़ा बहुत तो है ना, दीज आर समथिंग विच आल्सो टॉक अबाउट समवन्स इनक्विजिटिव माइंडसेट, की कुछ जानने की इच्छा करना, कुछ अलग से करना. बट यस, दे हैज टू विद इन लिमिट्स. नॉट एंड डेट वे थिंक, तो तू कभी गया ही नहीं होगा विदाउट लिमिट्स. तो सम हाउ मतलब आई जनली डोंट फाइंड पीपल स्पेशली द सिंगल चाइल्ड, नॉट एनी थिंग अगेंस्ट और प्रो और समथिंग, लेकिन एक वो होता है ना कि आपने वो शेयरिंग इतना देखा नहीं है. आप एक थोड़ा प्रिवलेज टाइप रहे हो, पेरेंट्स पर कुछ भी प्रेशर रहो बट पूरा फोकस एक ही बच्चे पर रहता है, तो कहीं जा नहीं सकते. लेकिन उस हिसाब से तो आई नेवर एवर फेस, इन फैक्ट वेन आई केम टू नो यू सिंगल चाइल्ड आई फाइंड इट डिफिकल्ट टू बिलीव, ऐसे कैसे हो सकते हैं कुछ तो अरे बड़ा शरीफ वगैरह है. So any suggestion which you want to give to the people actually who made so many attempts could not make it up through it, or maybe sometime you get overwhelmed with the preparation ki yaar chale ja raha hai mujhe nahi pata ki kya hoga kya nahi hoga, any kind of suggestion to those guys? So believe in your strength, a single line that defines many of the things. Like whenever you are feeling low ya fir kabhi bhi ek sir point of time pe, even if you are working for the corporate ya fir you are preparing for defense, either you are in a job or trying to get a job, if you are not willing to continue next day, yes, that doesn't mean you are up to for that work. So, ek point of time ke baad main khud sir wo conference out 10 iske baad JEE wagera ke baad I was like ki devastated ki bhai ab nahi hona kuch, but lekin tera devastation na mereko fake lagta hai. I'll tell you why. So, matlab you were never like a child who can be, you know. हाँ, लेकिन ये है कि जब बच्चा अच्छा करता है एक्सपेक्टेशन का पुल भी बहुत रहता है. आई थिंक डैट आई मस्ट से कि समटाइम यू फील लाइक यार क्या है, इसने पहले अच्छा किया ये किया है, लेकिन वैन लॉट्स ऑफ एक्सपेक्टेशन स्पेशली ये प्रेशर भी रहता है एक सिंगल चाइल्ड पे, प्लस में कोटा भेज दिया 2 साल, सो अब सबकी नज़रें घर वालों की रिश्तेदारों की भी क्या करेगा क्या करेगा, एंड वैन यू डू नॉट हैव एनीथिंग टू शो, तो वो प्रेशर तो यस वो तो है. आई मस्ट से दिस कि वो जो बच्चा जाता है वो बच्चा ही झेल सकता है एक्चुअली. क्योंकि आई ऑल्सो मतलब मैं अपने बारे में नहीं बोलूंगा अभी, बट इन 12th आई ऑल्सो डिड ब्लंडर्स, एंड आई से ब्लंडर इट्स अ रिजल्ट विच यू नो गोन सो बैड. बट हियर आई मस्ट से कि टू ईच वन ऑफ यू, आई मीन वाज लिसनिंग टू दिस राइट अवे, कि बिलीव इन योर सेल्फ एंड डू नॉट जस्ट लेट इट गो. आई एम नॉट सेइंग कि सिर्फ एनडीए है या टीएस, आप जिसमें भी करो, लेकिन अपने खुद पे बिलीव करना है कि ये नहीं तो कुछ और, मैं कर तो कुछ लूंगा. ऐसा नहीं है कि आज ये खत्म हो गया तो मतलब सब बेकार है, नहीं होता है बेकार. The number of things. I mean, Pradeep is one of the example, and we have seen number of students. मतलब एक बार में I still remember there was one candidate NDA 151 में था, yes, and he was conference out. Next time he came AR3. तो ऐसा नहीं है कि पहली बार में आप कुछ नहीं हुआ और suddenly आपका ये हो गया. So it keep on changing. You know, you have to believe in yourself. And that is something very right. I mean, he said कि भैया अपने पे believe करना है कि और करना क्या ये सोचना है उसके बारे में. I mean, thank you very much, and I think it was very, very nice interacting with you. It was always nice interacting with you. Though इतने तमीज से शायद हम पहली बार ही बोल रहे होंगे एक दूसरे को, एक दूसरे को मेरी तरफ से तो. But no, it is always, and I feel very, very proud. I mean, sometime to this journey. I mean, not because you, but all my students. So कि इतना कुछ अच्छा feel करने को मिलता है, and कुछ चीज़ ना अलग ही connectivity होती है. Like when you share result, you are in your यू नो SSBN कॉलिंग मी इन बिटवीन एंड ऑल, इमीडिएटली यू नो प्रदीप. मतलब इतने कई बार लगता है कि यार, एंड इवन माई फैमिली कीप सिंग हाउ डू रिमेंबर द नेम ऑफ सो मैनी कैंडिडेट या कौन बात कर रहा है. आई सर कुछ बच्चे ना वो मार्क छोड़ते हैं, एंड ऑफकोर्स योर मार्क वैन यू आर इन द बैच स्टिल यू नो दे आर बिकॉज ऑफ नॉट बिकॉज टाइम पर ऐसे नहीं लगता कि टैलेंट है कि नहीं है, बट द काइंड ऑफ पैशन यू शो टूवर्ड्स योर वर्क
एंड आई मस्ट अप्रिशिएट. बट एक और चीज़ मेरे को पूछना है, अभी जब तुम इस पोजीशन में पहुंच जाते हो ना, तो एक्सपेक्टेशन फिर से वापस बढ़ जाती है. हाँ सर. सो व्हाट आर यू थिंकिंग नाउ टू यू नो, आई नो इट इज़ एंड यू ऑलरेडी सेड मेनी टाइम्स कि सर अब अगला डर ये है कि यार मैं पता नहीं इतना कितना कर पाऊंगा या कैसे, मतलब एम इज़ कि यार मेरे को सही सलामत पास आउट होना है अच्छे विद दिस. बट व्हाट इज़ इन योर माइंड कि हाउ डू यू गो हैड विद दिस, और आप कैसे इस चीज़ को लेके आओगे कि मेरे को वापस अपना सेम स्टैंडर्ड मेंटेन करना है. सो सर टेक्निकली आई एम फ्लाइंग अनफिट, आपको तो आपके सामने सर आके रोया हूँ मैं इस चीज़ को लेके. बट हाँ कि पैशन सर बचपन से फ्लाइंग था एंड ड्यू टू माई हाइट आई गॉट फ्लाइंग अनफिट. माई सिटिंग हाइट इज़ मोर देन मैक्सिमम लिमिट. तो एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद आई वॉज लाइक कि भाई अब मेरे पास वे नहीं है. आई वॉज थिंकिंग कि आई शुड गो टूवर्ड्स TES और शुड आई कंटिन्यू विथ Air Force GD Tech. तो करेंटली सर मेरा जो प्लान है या फिर what you asked अबाउट इट कि आगे कैसे मेंटेन करना है, तो एक तो सर आपने मेंशन कर दिया है, मैंने भी बोला था इस चीज़ को कि बस अपने कोर्स के साथ पहले पास आउट कर जाऊँ इंडिया से सही सलामत. देन AFTC में सर आई एम थिंकिंग ऑफ AEL, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग इन इलेक्ट्रॉनिक्स, एंड आफ्टरवर्ड्स आई विल लुक फॉरवर्ड टू डूइंग MTech थ्रू Air Force एंड ऑल थ्रू IITs दैट Air Force हैज मेंशनड for their GD Tech courses. Okay. So I want to serve Air Force through some of my technical specifications. And you will do good. See, not because of something else, but you have an interest, you have a knack for this. Maybe sometime बोलते हैं ना कि वो भगवान भी ना एक कोई आपको indication दे रहा है. Maybe अच्छा ही हुआ शायद, मतलब सॉरी टू से दिस, में शायद अच्छा हुआ कि आप फ्लाइंग अनफिट रहोगे, शायद आप बहुत अच्छा कर पाओ टेक्निकल है, बिल्कुल आपका उसका एक्सपर्टीज है. yeah, exactly, आपने पहले भी किया, आपका दिमाग भी उस चीज़ में चलता है, तो आई एम श्योर विल डू गुड. मे बी सर, एंड ऑल द इफ आई डू इट्स इट विल बी ऑल द ब्लेसिंग, ऑल द बेस्ट, एंड देन वी शुड डू गुड. थैंक यू सर, द बेस्ट फॉर योर टेन्योर एट MBA.